हेलो, आज हम सिट्राजिन टैबलेट के बारे में बात करने वाले हैं। ओके, क्योंकि इसका क्या यूज होता है, साइड इफ़ेक्ट क्या हैं और इसके डोज कितनी लेनी है। तो ये सिट्राजिन टैबलेट है जो कि इसका यूज जनरली सर्दी, कोल्ड या एलर्जी में किया जाता है। इसके अलावा हम इसका यूज जैसे कि इचिंग ये सब में भी यूज किया जा सकता है। ओके ओके, इसे मैं दिखाता हूँ किस तरह का इसका टैबलेट आता है। देखिए, इतनी छोटी सी टैबलेट इसकी आती है सिट्राजिन की। ओके, कोई भी मेडिसिन लेने से पहले आप पहले अपने नियर बाय डॉक्टर से सलाह अवश्य ले लें, फिर मेडिसिन का यूज करें। ओके, धन्यवाद।